अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम रिव्यू करने लगे हैं एक न्यू पाकिस्तानी स्नैक जिसका नाम है नॉम्स नाचोस। एक्चुअली आपने डोरिटोस देखे होंगे, लेकिन ये डोरिटोस का एक बड़ा यूनिक वर्जन है। अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये देख सकते हैं आप, ये बेक्ड है, दिस इज़ नॉट फ्राइड, और ये मल्टी ग्रेन के अंदर पैक के साथ आता है और इसके अंदर लेस दैन 50% फैट है। तो वो फिटनेस फ्रीक लोगों को ये टारगेट कर रहा है। इसमें लिखा हुआ हाई फाइबर हाई प्रोटीन, और अगर आप ये देख सकें इस पैकिंग के पीछे तो ये बता रहे हैं जी पावर ऑफ 7 होल ग्रेन्स, कॉर्न, लेंटिल्स, किनवा, राइस, चिकपीस का मतलब चने, बीन्स, लोबिया, बैंगल ग्राम्स। तो ये सब वो दालें वगैरह हो गई जो आपके लिए हेल्दी होती हैं। और ये चूँकि एक फ्लेवर बता रहे हैं कि ये चिली लेमन फ्लेवर है, कि थोड़ा स्पाइसी इन्होंने रखा है, तो ये दालों को मिक्स करके क्रश करके बेक करके एक हेल्दी स्नैक बनाने की कोशिश की गई है। इसमें कितना ये हेल्दी है, इसकी जो न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन है वो आप देख सकते हैं। अगर देखें सर, आप लोगों को ये दिखाती है कंपनीज बनाते हैं, लेकिन आपने इसमें से जो चीज़ देखनी है वो ये देखनी है कि सोडियम कितना है चीज़ में। तो एक्चुअली दिस इज़ अ सर्विंग ऑफ हाउ मेनी ग्राम्स, सो इट इज़ अराउंड 75 ग्राम की ये पैकिंग है जो मेरे पास है, और इसकी प्राइस है वो आपके सामने है 150 रुपीज़। आपको एक अच्छे स्टोर से मिल जाएगा ये। एक्चुअली मैंने इसको जरासन से परचेज़ किया। आप अगर इसकी सोडियम कंटेंट देखें तो ये 100 ग्राम के ऊपर 596 आता है, जो कि ऑन एवरेज थोड़ा सा ज़्यादा है। एक एवरेज जो इंसान है उसको इतनी ज़्यादा सोडियम जो है वो उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप इसको हेल्दी कंसीडर कर सकते हैं बिकॉज इट हैज़ नो ट्रांसपेरेंट, एटलीस्ट इसमें फैट बहुत कम है, ना होने के बराबर है, विच इज़ गुड। और आप इसके इंग्रेडिएंट्स भी पढ़ सकते हैं, विच इज़ काइंड ऑफ अ होलसम थिंग, और इसमें हर चीज़ वो है जो आपके लिए अच्छी है। चलिए, यहाँ तक तो हमें प्रोडक्ट के बारे में काफ़ी कुछ बताते हैं। सो दिस इज़ सीजन मल्टीग्रेन चिप्स, और आप भी आप देख सकते हैं, ये मेरे सामने इनकी वेबसाइट है, इसके ऊपर इनके काफ़ी डिफरेंट वेरिएंट्स हैं। और अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक वेरिएंट है इसका जो कि यहाँ पे आता है, दिस इज ऑल्सो वन ब्रांड। और अगर हम वैसे देखें तो इस तरह से आता है, और मैं जिसकी बात कर रहा था वो ये है इंटरनेशनल ब्रांड्स की। और अगर आप इसको देखें तो यहाँ पर आपको डोरिटोस नज़र आएंगे, आपको टाकीस नज़र आएंगे, ये सब वो ब्रांड्स हैं कि जो इंटरनेशनल है। पाकिस्तान के अंदर बैठ के इन्होंने काफ़ी इसको बेहतर बनाने की कोशिश की। आप ये देख सकते हैं मेरे सामने, काफ़ी बेहतर इन्होंने ये प्रोडक्ट लॉन्च किया। और ये कहाँ बनता है ये भी आपको दिखा देते हैं। ये जी आपका लाहौर में सुंदर इंडस्ट्री है, ये इस तरह की 150 के अंदर आपको क्वांटिटी मिलेंगी। तो आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। ये इसका रिव्यू आप इसको टेस्ट करते हैं, कैसा रिव्यू आता है। इस तरह से ये शेप में है, देख सकते हैं। Not bad really. Actually it is crunchy. आप ये देख सकते हैं, it's like crunch, not like biscuit. It's crunch like it is not exactly like tortilla. Tortilla जो अगर आपने डोरिटोस खाया ये बिल्कुल वैसा नहीं है, ये बहुत चेंज है उससे, बहुत क्या। अगर आपने ट्रायंगल्स खाए में, पाकिस्तान में एक ट्रायंगल के नाम से प्रोडक्ट मिलता है, अगर आपने ट्रायंगल खाया तो ये बिल्कुल वैसा ही का टेस्ट है, लेकिन ये ट्रायंगल से काफ़ी चेंज है। शुरू में क्रंची और हल्का सा, ऑब्वियसली ये चिली है तो ये गले में भी लगेगा।
लेकिन आप इसके और भी फ्लेवर इस्तेमाल कर सकते हैं. Not bad really. I will recommend any fitness person, anyone, और fitness नहीं भी तो आप वैसे भी इसको खा सकते हैं. और एक्चुअली अगर आप इसका ऑप्टिमम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मेरे सामने ये एक आइडिया है जो आप इस तरह इसको लोडेड करके भी बना सकते हैं. आप नाचोस के बारे में तो आपको पता होगा, लेकिन आप इसके साथ भी कर सकते हैं. आई वुड रेकमेंड कि आप सब लोग इस प्रोडक्ट को ज़रूर इस्तेमाल करें. हाईली रेकमेंडेड. लेकिन 150 रुपीज़ कुछ लोगों के लिए ज़्यादा सकते हैं. आपके पास कर्लीज की एक ऑप्शन, कॉर्नी सॉरी, लेकिन ये प्रोडक्ट भी किसी से कम नहीं है. सो आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हैं. बाकी और नई जितने भी पाकिस्तान के नए प्रोडक्ट्स लॉन्च होती हैं, पाकिस्तान की जो जितने भी नए स्नैक्स रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं उनको मैं रिव्यू करता रहूँगा. जैसे मेरे पास एक ये यहाँ पे एक पिक्चर है, आप ये देख सकते हैं. सो दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड स्नैक, वेरी गुड आप कह सकते हैं इनिशिएटिव. ये भी पाकिस्तानी डोरिटोस के लेवल के हैं, लेकिन अगेन एक इंटरनेशनल ब्रांड को टारगेट आप कर रहे हैं, लेकिन आपको अपनी जो क्वालिटी है वो फिर उस हिसाब से रखनी पड़ती है, विच इज़ करंटली नॉट पॉसिबल इन पाकिस्तान, लेकिन आप कोशिश कर सकते हैं. ये तो नाचोस, प्रॉपर नाचोस आपको जो टोर्टिला है वो आपको मिलेगा, बट दीज आर मोर टूवर्ड्स जो ट्रायंगल्स पाकिस्तान में एक प्रोडक्ट आता है, ये कुछ मोरलेस ऐसे ही है. आपके सामने ये प्रोडक्ट मौजूद है. ये आपके ऊपर है कि आपने इसको बाय करना है या नहीं बाय करना. सर्विंग अच्छी है. Thank you very much for watching this video. If you like this channel, please do subscribe. And और भी जितने पाकिस्तान से रिलेटेड न्यू स्नैक्स आएंगे उसका रिव्यू जरूर मैं दूंगा, आपको बताऊंगा. थैंक यू.